सिमरन, ये कैट को स्कूल में क्यों लाई हो? सर, इसके मालिक ने इसे रास्ते में छोड़ दिया था, इसलिए मैं इसे यहाँ ले आई। छुट्टी के बाद इसे जहाँ से लाई हो वहीं छोड़ के आना। अभी इसे यहीं रख देती हूँ। सर भी ना यार, पढ़ाई करो। सर का ध्यान नहीं है। इधर आओ, आ जाओ आ जाओ। चलो इसके साथ खेलते हैं। ये देखो बॉल। समझ में नहीं आ रहा तुम लोगों को? मैं 2 मिनट में आ रहा हूँ, मुझे कैट स्कूल में दिखनी नहीं चाहिए। वो दौड़ गई। विजय, मुझे लगता है कि इसे भूख लगी है। चलो इसे अपना लंच खिलाते हैं। अरे ये कैट कहाँ गई? ढूंढो उसे। हाँ सर, सर ही ये लेके कैट आए। आपके पास कैसे आई? बच्चों, ये कैट